पेपर को आधा फोल्ड करो, फिर उसे खोल। तो हम भी पहले पेपर को आधा फोल्ड कर देते हैं, फिर बाद में से खोल देते हैं। नीचे वाले किनारे को ऊपर की तरफ फोल्ड करो। नीचे वाले किनारे को ऊपर की साइड हमने भी फोल्ड कर दिया और फिर दोबारा फोल्ड करके एक मोटा स्ट्रिप बना लो। तो दोबारा से फोल्ड करके मोटा टिक बना लिया। पेपर को उल्टा करो और लंबाई में आधा फोल्ड कर लो। तो पेपर को उल्टा करते हैं और बीच में से फोल्ड कर देते हैं। उसके बाद ऑपोजिट कॉर्नर को पकड़ो तो हाँ, पकड़ लिया कॉर्नर और उसे बाहर की तरफ खींचते हुए ट्विस्ट करो। तो चलो हम भी इसे बाहर की तरफ खींच लेते हैं। जब तुम इसे जोर से नीचे की तरफ स्विंग करोगे और एक जोर की सैटिस्फाइंग पॉप आवाज। इसे देखने से पहले मैंने सुना है आप लोग वीडियो को एक साथ लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते। यकीन ना हो करके देख लो।